अगर आपको इंतजामी हिरासत से रिहा किया गया है तो ये जानना जरूरी है कि आपकी रिहाई का मतलब ये नहीं है कि आपको तुर्की में रहने का हक हाँ है या आपको एक किस्म की हिफाजती है इस वीडियो में हम इन अमूमी मसाइल को हल करने की कोशिश करेंगे जिनके बारे में आपको आगाह होना चाहिए अगर आपको निकाले जाने वाले मरकज से रिहा किया जाता है ये सिर्फ आम मालूमती मकासद के लिए है आपको अपने इनफरादी केस में मदद के लिए वकील से मुशावरत हासिल करनी चाहिए इस वजह से हम आपको पुरजोर मशवरा देते हैं कि आप अपने जाती हालात के बारे में मजदूर मालूम हासिल करने के लिए प्रोविजनल डायरेक्टरेट ऑफ माइग्रेशन मैनेजमेंट पीडीएमएम से रजू करें जो एक वकील या कानूनी मदद फराम करने वाली गैर मुनाफा बख्श तंजीम है अगरचे आपको हिरासत ऐसी रिहा कर दिया गया है लेकिन आप कुछ तकाजों को पूरा करने के पाबंद हो सकते हैं जैसे की कि किसी मखसूस सूहे में रहना और दस्तखी ड्यूटी के लिए बाकायदगी से पी डी एम एम में हाजिर होना आपकी इंतजामी हिरासत को खत्म करने वाले सरकारी फैसले में यह बताना चाहिए कि अगर इनमें से कोई तकाज़े आप पर लागू होते हैं ये जरूरी है कि आप इन जिम्मेदारियों की तामील करें याद रखें हिरासत से रिहा होने का मतलब यह नहीं है कि आपको तुर्की में रहने की कानूनी हैसियत दी गई है बरए करम अपनी मखसूस सूरत हाल के बारे में किसी वकील से मशवरा करें मजीद जानने के लिए हिरासत में आपके हकूक और मुल्क बदरी की कार्रवाई से मुतालिक हमारी सीरीज में दीगर वीडियोज देखें ये वीडियो मुकम्मल तौर पर मालूमती मकासद के लिए है जिसे गैर मुनाफा बख्श रेफ्यूजी सॉलीडेरिटी नेटवर्क ने रेफ्यूजी राइट्स टर्की के इश्राक से तैयार की गई है